प्यारी नबी की बातों को बड़ी तहजीब से खाना बच्पन में भी खाते थे बच्पन में ही अच्छी अच्छी बातें सब को सुनाते थे बच्पन में भी जो कुछ कहते सच और सीधा कहते थे आवारा थे लड़के जो उनसे दूर हमेशा रहते थे लिखे पढ़े नहीं थे लेकिन आप सलीके वाले थे सादा सी आदात थी सारी बेहद भोले भाले थे जितने खेल बुरे बुरे हैं आप उनसे कतराते थे अपने सारे हम उमरों को अच्छे शौक दिलाते थे बच्पन में भी आप बड़ों की खिदमत इज़त करते थे और जो आप से छोटे होते उन पर शवकत करते थे बच्पन में भी काम हमेशा आप अपना खुद कर लेते कपड़े अपने खुद धोते थे पानी भी खुद भर लेते बच्पन में भी काम हमेशा मजबूरों के आते आप माजूरों का थाम के बाजू मनजिल तत पहुँचाते आप बच्पन में भी सतर को अपने धाप के रखा करते थे मामूली से और सादा से कपड़े पहना करते थे आप निशाना बाजी करते तैरा की का शौक भी था बच्पन ही में सफर तिजारत चच्चा जान के साथ किया डरते नहीं थे गेर अल्ला से आप थे पुखता अजम पवी गली गली में फैल रही थी खुश्बू आपके कामों की दीने इबराहीमी आपको बच्पन में भी भाता था रह रह के बस एक ही सचा अल्लाह दिल में आता था आपने हिस्सा कभी ना लिया बुत्तों के तहवारों में बच्पन ही में कदम न रखा शैता के दरबारों में बच्पन में भी शौक नहीं था आपको खेल तमाशे का धुल धमक के आतिश बाजी और नाबाजे गाने का आपको रब ने बचाए रखा बदियों की हर गंदगी से रब ने नफरत दिल में रख दी हर एक गैर की बंदगी से आप बड़े फिर हो गए खेर से इन आदात कसाथ लिए अच्छा ही का और हूबी का हर एक तमगा हाथ लिए आओ बचो हम दोहराएं प्यारे नभी की बातों को यद करें और अमल मिलाएं प्यारे नभी की बातों को